सो गाइस, मेरी फटके हाथ में आ गई थी क्योंकि हम मनी को लेके गए थे हॉस्पिटल में, उसका वैक्सीनेशन था आज, मिशन मनी वैक्सीनेशन था। और इतनी गंदी बारिश है आज, इतनी गंदी, मैं तुम लोगों को दिखाती हूँ। तो देखो गाइस, इतनी ज़्यादा बारिश है, और ये नहीं कि ये इतनी बारिश है और बारिश है बाहर, मतलब इधर इतना दिख नहीं रहा है बट घुटने तक पानी आ रहा है।